जी अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू आवर फर्स्ट व्लॉग। नहीं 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 जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। आपको आपके भाई की खुशी अंदाज़ा तो हो गया होगा हम क्या करने जा रहे हैं। हम आज बहुत बड़ा बम फोड़ने जा रहे हैं। वो एक हम चीज़ लेने जा रहे हैं। आप लोग में साथ चलें, आगे बढ़ें, आपको पता लग जाएगा। वो बहुत प्यारी चीज़ है, आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा। जफ़ा ना शोर करो, ना करो जी। आपको मैं बताता चलूँ कि आज हम क्या करने जा रहे हैं। आज हम एक चीज़ लेने जा रहे हैं जो मेरी बहुत फेवरेट थी और मेरे उस्ताद की भी बहुत फेवरेट थी। उस्ताद का नाम है सिद्धू मूसेवाला। उसके एक फेवरेट थी गाड़ी जी क्लास जी वैगन G63 काली करवा के 26 इंच के मैट को आके वो हम लेने जा रहे हैं आज। आज आप लोग में साथ चलें, आपको पता लगता है। ये आप क्लिप देख लें जो मेरे उस्ताद को गाड़ी पसंद थी। अगले साल ਦੇ ਵਿੱਚ G63 AMG G वैगन ਲੈਣੀ ਹੈ ਜੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਹੈਗੀ ਫੇਵਰੇਟ ਨਾ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮੈਟ ਕਰਾ ਕੇ 26 ਇੰਚੇ ਪਵਾ ਕੇ ਸਭ अभी हम जाते हैं वही G63 जी क्लास। आपने क्लिप तो देख लिया होगा। वो गाड़ी हम लेने के लिए जा रहे हैं, काले रंग दी करवा के 26 इंच के मैट को आके। महा जाओ मेरे चेक बुक लेके आओ, दोनों लेके आओ, SBL वाली और मैजान बैंक वाली। जल्दी जाओ, जल्दी फटाफट। टाइम देखो क्या हो गया है, 7 बजे का टाइम है अंकल ने दिया हुआ। 5:30 इधर ही होगा, जाते भी घंटा लगना अभी। जी महा को आवाज़ देते हैं। महा को इतनी देर हो गई, महा अब तक आई नहीं। महा आ जाओ, महा दिखाओ। ये किया बस सही है। अभी हम जाते हैं थोड़ी देर कर दे मुझे वक्फा, मैं कपड़े चेंज कर लूँ जब तक। मिलते हैं फिर आपसे। अभी हम जाने लगे हैं, फिर पहुँच के आपको दिखाता हूँ गाड़ी। और अंकल ने देखते हैं कैसे तैयार की हुई है। महा मैं जा रहा हूँ, लड़ाई लड़ाई नहीं करनी। ज़ैफ़ा आपने भी लड़ाई नहीं करनी, सही है। मैं आगे झूला दूँगा गाड़ी के अंदर। अभी हम जा रहे हैं, फिर शोरूम पर पहुँच के आके मुलाकात होती है आपसे। जी आ गए, बैंक आ गए, चेक बुक पकड़ते हैं। फिर चेक बुक आ गई हाथ के अंदर। अब पूछते हैं इनसे कब तक का। भाई वो कैश नहीं करवाना है 3-4 करोड़ नहीं, 3-4 करोड़ नहीं, 6-7। भाई आपके लिए 5 मिनट है, मैं पैसे आपको देता हूँ, नजर करके देता हूँ, फिर आप देख लें। देखना जी, भाई ने भी कह दिया है कि 5 मिनट रुके, मैं आपको ला कर देता हूँ। आप भी सिर्फ 5 मिनट इंतज़ार करें, साथ साथ ही लोग के आपको लेके जाऊँगा। आप मेरी फैमिली हैं, आपने गुस्सा नहीं होना। गाड़ी क्या कमाल में आपका भाई गाड़ी दे रहा है ना, आपका दिल खुश हो जाएगा। भाई आपके क्रैश अरेंज हो गया, आप देख लें। हाँ वो आपको बताना था मैंने कि कैश मिल गया सारा। अब आपको दिखाते हैं, मेरे सामने पड़ा हुआ है इतना ज़्यादा कैश। ये सारी मेरी यूट्यूब की इनकम है, सारी ये सारी मेरी यूट्यूब की इनकम है, सारी जितनी भी कमाई है मैंने अभी तक ये ली। अभी करते हैं पेमेंट, फिर मिलते हैं आपसे, दिखाते हैं आपको गाड़ी। मेरे सामने खड़ी हुई है, दिखा दूँ चल रहा है साथ दिखाता हूँ। जी अंदर आ गए ऑफिस के अंदर। आप अंकल को चेक बुक पर साइन करके देते हैं। चेक बुक पे साइन कर रहा हूँ, अंकल को सारे पैसे हैंड ओवर करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। भाई अब साइन करने लगा है, गाड़ी अपने नाम होने लगी है। अभी बस थोड़ा सा टाइम रह गया, ये साइन करने लगा आपका भाई, फिर साइन करता है। इधर नहीं, इधर करते हैं। लो जी अंकल जी, साइन आपके ये रहे। ले जी अंकल जी, साइन आपके ये रहे। अब अंकल को पेमेंट भी अपने सामने पड़ी है, पेमेंट भी आपको दिखाते हैं। सिर्फ 2 मिनट का टाइम नहीं, ये कैब बंद कर दें। ये लें जी, कैब हो गया बंद। पेमेंट आपकी सारी ये पड़ी है अपनी,
ये देखें पेमेंट देखें आपकी भाई, ये सारी यूट्यूब की इनकम। यूट्यूब का बहुत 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 शुक्रिया। अब आखिरी वक्त है, गाड़ी खड़ी है मेरे सामने, आपको गाड़ी दिखाते हैं और व्लॉग एंड करते हैं। भाई आपको गाड़ी दिखाने लगा, उन्हें गौर से देखनी है। 4 करोड़ की गाड़ी आपके भाई ने ली है, ये सारी यूट्यूब की इनकम है। ये गाड़ी खड़ी है आपके सामने, ये जी वैगन है। अब आपको दिखाते हैं कपड़ा उठा के, कैमरा देता हूँ मैं अपने कैमरामैन को, मुलाकात होती है आपसे। गाड़ी मेरे सामने खड़ी है 4 करोड़ की, उठाते हैं कपड़ा। गाड़ी मेरे सामने खड़ी है 4 करोड़ की, उठाते हैं कपड़ा। 1 2 3 गो। मन में कर दे तलाश नी, गब्बरू ते गड्डी दोने जी कलाश नी। ये मेरा ड्रीम था, ये यूट्यूब की कमाई है। बहुत बहुत शुक्रिया यूट्यूब का, ऐसे सपोर्ट करते रहो आप सब मुझे। राइड लेके आते हैं, आज आप सभी बैठो। तो आप सब ने गाड़ी देख ली, उम्मीद है कि आपको बहुत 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 अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और हाँ, मैंने तो अभी घर भी सरप्राइज़ देना था, ये काम ख़राब हो गया। फिर वो लोग एंड ना करें, फिर चलो कर देते हैं। मुलाकात होती है नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तुम लोग शॉर्ट नहीं हुए? चलो रहने ना हो, चलो रहने तो ना हो शॉर्ट, आपको मैं इसी व्लॉग के अंदर सरप्राइज़ वाला दिखा देता हूँ। व्लॉग के साथ जुड़े रहें, घर लेके चलते हैं गाड़ी और दिखाते हैं आपको। 1 घर आपका भाई घर आ गया। घर आके इन सबको सरप्राइज़ देने लगा हूँ, इनसे इनको दिखाते हैं और उनके रिएक्शन पूछते हैं कैसे होते हैं। कैमरा करने लगा मैं इनकी तरफ, इनके रिएक्शन देखें अब। 1 2 3 गिनूँगा, आपने फिर कपड़ा उठाना है। 1 2 3 गो। कैसी लगी? चलो ये लो जी, गाड़ी घर वालों को सरप्राइज़ दिखा दिया, आप लोगों ने भी देख ली। उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छी लगी हो। अच्छी, अब मैं गाड़ी उठाऊंगा और चला जाऊंगा बाहर। जाना दोस्तों को ट्रीट भी हो देनी है, आप खुद तो इतनी महंगी गाड़ी ली है। पहले उन्होंने ब्लॉग देखते सारे उन्होंने कहना ट्रीट दो, रोटी खानी है। अब जाते हैं उनको इस गाड़ी की रोटी खिला के लाते हैं। उम्मीद है आपको ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। मुलाकात होती है नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तुम लोग गए नहीं? मुलाकात होती है नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चलो शाड़ो।